अगर तुम नेचर के दीवाने हो तो ये तो जान लो कि कॉकरोच कैसे बोलते हैं। हेलो दोस्तों, चित्रांश वर्ल्ड में आपका स्वागत है। आज हम सुलझाएंगे कॉकरोचों की आवाज का राज। जी हाँ, ये छोटे मोटे तिलचट्टे भी अपनी आवाज से बहुत कुछ बोलते हैं। दरअसल कॉकरोच अपने पैरों को रगड़ के आवाज निकालते हैं। इसे कहते हैं स्ट्रिजुलेशन। इन आवाजों से ये अपने साथियों को बुलाते हैं, खतरे से आगाह करते हैं और अपनी जगह भी बताते हैं। सोचो जरा, ये तो तिलचट्टों की अपनी भाषा है। और मजे की बात, ये कॉकरोच धरती पर 25 करोड़ सालों से हैं, यानी डायनासोर से भी पुराने हैं ये छोटे जीव। तो अगली बार जब तिलचट्टों की आवाज सुनाई दे तो समझ लेना वो आपस में कुछ खास बातें कर रहे हैं। और ऐसी ही मजेदार चीजें जानने के लिए चित्रांश वर्ल्ड से जुड़े रहो। अगले वीडियो में मिलते हैं।